क्या बसपा सुप्रीमो मायावती से बड़ी बगावत करेंगे भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद? भीम आर्मी चीफ पर हुए हमले के बाद बसपा सुप्रीमो मायावती की खामोशी ने बढ़ाई दोनों नेताओं की दूरियां। आगामी लोकसभा चुनाव में बसपा सुप्रीमो मायावती के लिए बड़ी चुनौती के रूप में सामने आ सकते हैं भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद। दलित के बीच में दमदार छाप स्थापित कर चुके चंद्रशेखर आजाद से डर रही है बसपा सुप्रीमो मायावती। उत्तर प्रदेश की सियासत में बड़े बदलाव के संकेत अभी से मिलने लगे हैं। राजनीति के गलियारों में इस बात की चर्चाएं तेज हो गई हैं कि क्या बसपा सुप्रीमो मायावती के खिलाफ दलित समुदाय में दमदार छाप स्थापित कर चुके भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आजाद के द्वारा की जाएगी। ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद पर हुए हमले के बाद जहां विपक्ष के बड़े बड़े दिग्गज नेताओं ने भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आजाद का समर्थन किया, तो वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती की चुप्पी सवालों के कटघरे में आ गई। सिर्फ इतना ही नहीं, दलित समुदाय के एक बड़े चेहरे पर हुए जानलेवा हमले के बाद बसपा सुप्रीमो मायावती की खामोशी ने समुदाय के प्रति मायावती के दिखावे को जग जाहिर कर दिया। तो इसके बाद से इस बात की चर्चाएं होने लगी कि क्या मायावती चंद्रशेखर आजाद को पसंद नहीं करती हैं। फिलहाल चंद्रशेखर आजाद के द्वारा बसपा सुप्रीमो मायावती के रुख को देखते हुए बड़ी बगावत के संकेत देखने को मिल रहे हैं। एक तरफ आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए बसपा सुप्रीमो मायावती के द्वारा समाजवादी पार्टी के वोट बैंक में सेंधमारी के लिए मुस्लिम समुदाय के उम्मीदवारों पर दांव लगाने की कवायद की जा रही है, तो दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव के द्वारा दलित वोट बैंक में सेंधमारी के लिए चंद्रशेखर आजाद के चेहरे पर दांव लगाया जा रहा है। चंद्रशेखर आजाद और समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव के बीच में बढ़ती करीबी इस बात के संकेत दे रही है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आजाद के द्वारा बसपा सुप्रीमो मायावती के खिलाफ बिगुल फूंक दिया जाएगा। इतिहास के पन्नों में दर्ज आंकड़े बसपा सुप्रीमो मायावती के दलित समुदाय में गिरते ग्राफ की गवाही दे रहे हैं। फिर चाहे वो बीते विधानसभा चुनाव का दौर रहा हो या फिर बीते लोकसभा चुनाव का दौर, हर जगह पर बहुजन समाज पार्टी को दलित समुदाय के लोगों के द्वारा धीरे धीरे दरकिनार किया जा रहा है। मायावती को लेकर दलित समुदाय के लोगों में बढ़ती नाराजगी और चंद्रशेखर आजाद के प्रति समाज के लोगों में बढ़ता प्रेम मायावती की मुसीबत का सबब बना हुआ है। और यदि आगामी लोकसभा चुनाव में चंद्रशेखर आजाद का आमना सामना मायावती से हो जाता है तो ये तय माना जा रहा है कि चंद्रशेखर आजाद बसपा सुप्रीमो मायावती की तुलना में काफी भारी पड़ते दिखाई पड़ सकते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, द नॉइज ऑफ इंडिया।